quale potete sfidare ormai pochi. E ne ho mai fosticato di parte io, non so, che su di fatto una foaglia. Ho fosticato il salato, ho fatto una nuova. Ho cogliuto il divano, ho fatto una salata. In la data di una macchina che ho fatto nel papi, in una albera che significa a papa. La cultura fija, guarda un po' da salata, non mi lascia niente, non lo sa. Jadi kamu wifaka inna umkanu layak tuna isa kamu kataku biayatina kisaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaban fadhuku falan yadidakum illa ataba inna lil muttaqina mafada hadaiqa wa a'naba wa kaba'in wa atrabam wa ka'asan tihaqa la yasmuruna fiha lahwam كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم محترم حضرات السامعين الكرام حاضرين المسجد قدیدور بزرگو یہ قرآن مقدس کے تیسرے پارے کی مشہور سورت سورۃ نبا سورۃ تساؤل کی مبارک مقدس بعظمت مطہر باقیدہ نورانی آیتیں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مبارک آیات کی روشنی میں صحیح و سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن پاک کی یہ سورت نبا اور تساؤل کے نام سے مشہور ہے. نبا کے معنی ہیں عظیم و شان خبر اور تساؤل کے معنی ہیں آپس میں ایک دوسرے سے تحقیق کرنا, پوچھنا, کسی چیز کا پتہ لگانا. یہ سورت مکیہ ہے. ہجرت کا واقعہ پیش آنے سے پہلے اللہ کے حبیب مدنی آقا تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوئی. اس سورت مبارکہ میں 40 آیتیں ہیں اور 2 رکوع ہیں اور 770 حرف, یعنی اس کی تلاوت کے سننے پر 770 نیکیاں ملتی ہیں اور خود اس کے تلاوت کرنے پر 7700 نیکیاں ملتی ہیں. اور پوری سورت کا اگر مطلب سیکھا جائے تو 40,000 رکعت نفل نماز پڑھنے سے زیادہ ثواب ملے گا. 40,000 رکعت نفل نماز یہ صرف سیکھنے پہ ملے گا, عمل کی بات نہیں ہے سیکھنے میں. اگر آدمی قرآن صرف سیکھے عمل نہ بھی کرے جب بھی اس کو کتنا ثواب ملے گا؟ 40,000 رکعت نفل نماز سے زیادہ ثواب ملے گا. اور اگر عمل کر لے تو پھر ثواب اور بڑھ جائے. اس لیے قرآن پاک کو سیکھنا اس خیال سے ہمارا عمل نہیں ہے. یہ کیا فائدہ عمل تو ہوتا ہے, خالی معلومات سے کیا فائدہ؟ جو لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں وہ جاہل ہے, جاہل ہے بالکل. یعنی کہ نزدیک قرآن کی کوئی اہمیت نہیں ہے, اللہ کے نبی نے اس کی اہمیت بتائی. سیکھو تو صرف سیکھنے پر اتنا ملے گا. اور آپ نے فرمایا چاہے اس کا اس پر عمل نہ ہو. کیوں کہا آپ نے؟
ख्याल से कोई ना छोड़ दे, अभी अमल तो है ही नहीं, सीख लो, और जब सीखोगे तो फिर एक दिन अमल होगा। सीखने का मतलब ही अल्लाह अमल की तौफीक दे, और अगर सीखा ही नहीं तो फिर अमल करने का कोई सवाल नहीं पैदा होता। मर जाएगा आदमी मगर अमल नहीं होगा। इल्म पहला दीना है, ये पहले दिन पे कदम रखेगा तो दूसरे दिन अमल है, अमल पे बाद है। जब उसने सीखा ही नहीं तो अमल करने का सवाल ही नहीं पैदा होता। फिलहाल उसे अगर इल्म हो गया तो गलत सोच थी उसकी, गलत ज़हन था उसका, गलत मालूमात थी उसकी, जब उसे इल्म हुआ तो उसकी गलती दूर हुई नहीं हुई। हम तो ये समझते थे ये नहीं, ये फायदा हुआ नहीं, अमल नहीं है, अकीदा सही हुआ, सोच सही हुई, फिक्र सही हुई, मसला सही मालूम हो गया, और किसी को देखा कि वो गलत काम कर रहा है तो उसको रोक सकता है, मियां ऐसे नहीं, ऐसे अमल नहीं मगर फायदा है उसका। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक पढ़ने और सुनने और उसके मानी और मतालिक को सीखने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बड़े मुबारक हैं वो लोग जो सीखते भी हैं, पढ़ते भी हैं और अमल भी करते हैं, और इनमें से कोई काम अल्लाह की तौफीक के बगैर नहीं होगा। आप चाहे मौलाना हो, चाहे हाफिज हो, चाहे खारी हो, चाहे अल्लामा हो, कुछ भी हैं आप, अल्लाह तौफीक नहीं देगा तो आप कुरान की तिलावत नहीं कर सकते। कितने हाफिज हैं रमजान के अलावा पढ़ते ही? सिर्फ याद करना मकसद थोड़ी है, कुरान का पढ़ना ये इबादत है, और छोटी मोटी इबादत नहीं है। आला बड़ी इबादत ही उम्मती तिलावत कुरान, मेरी उम्मत की सबसे बड़ी इबादत कुरान की तिलावत करना, इसीलिए तो अल्लाह ने पैदा किया इबादत के लिए। और फिर इबादतों में भी सबसे बड़ी इबादत कुरान की तिलावत करना, जरा अदरा है तिलावत कुरान को पढ़ना चाहिए पूरे साल, और जितना ज्यादा पढ़ेगा उतनी ज्यादा इबादत हो। लेकिन अमल वो अच्छा है अल्लाह के वहां तो मुसलसल हो, चाहे थोड़ा हो मगर लगातार हो। ये नहीं एक दिन तो जोश में आके 10 पारे पढ़े और दूसरे दिन एक भी नहीं, ये नहीं पसंद है अल्लाह। खैरुल अमल मा दीम अलैह, बेहतरीन अमल वो है जिस पर दवाम हो, मुदावमत हो, तसलसल हो। वही अल्लाह आपने फरमा अगरचे वो अमल छोटा सा हो, मामूली सा हो, लेकिन है रोजाना। एक रुपया आप सदका करते हैं, क्या वैल्यू है रुपये, मगर करते रोज है तो उसका फायदा बहुत है। 10,000 रुपये आपने एक दिन सदका किए और दूसरे दिन एक भी नहीं, अमल है ने, मगर ये वो अमल वाला नहीं, वो दर्जे का नहीं है। एक करते थे मगर मुसलसल करते थे। पानी का एक कतरा है और चट्टान पे गिर रहा है, सब चट्टान पत्थर की मुसलसल गिर रहा है, बताओ उस पत्थर में सुराख होगा नहीं होगा, क्योंकि मुसलसल गिर रहा है तो एक कतरा, मगर लगातार मुसलसल गिरता चला जा रहा, फायदा हुआ। एक दिरहम आप एकदम से बहाएं तो कितने सुराख हो, सुराख नहीं होगा। तो बेहतरीन अमल वो है जो मुसलसल हो, और कुरान पाक अल्लाह पढ़ने की तौफीक दे और मुसलसल पढ़ने की तौफीक दे। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम उम्मत के लिए बड़े शफीक, आपने जो चीज तरगीब दी कि रोजाना पढ़ना चाहिए ये भी बता दिया, खुद से नहीं पढ़ पाओगे तो अल्लाह तौफीक देगा जब ही पढ़ सकते हो
और ये भी बता दिया अल्लाह से तौफीक मांगा करो, अल्लाह से तौफीक मांगा करो, और ये भी बता दिया कैसे मांगा करो। लिखिए जरा आपके एहसान पे एहसान नहीं, पर मैं तौफीक मांगूंगा तो मिलेगी तौफीक। मांगा करो, रोजाना मांगा करो, और कैसे मांगा करो सब कुछ सिखा दिया। मांगने को भी हमें फरमा दिया और मांगने का ढंग भी बदला दिया, कैसे मांगोगे। और फिर यही नहीं बल्कि मज़मून भी हर एक दरख्वास्त का एप्लीकेशन कैसे लिखी जाए अल्लाह के दरबार में, मज़मून भी हर एक दरख्वास्त का मेरे आका ने मुझे सिखला दिया। अल्लाह के नबी ने मांगना भी बताया, मांगो ये भी बता दिया कैसे मांगो, किस वक्त मांगो, और ये भी बताया क्या मांगो, क्या कहोगे, क्या सिर्फ उन अल्फाज को दोहरा देना है। क्या कहा था आपने, कैसे मिलेगी तौफीक कुरान पढ़ने की और सुनने की और समझने की, कैसे मिलेगी। तो अल्लाह से मांगो, एक मरतबा मांगना काफी नहीं है, रोज मांगो। और कब मांगे, का हर फर्ज नमाज के बाद मांगो, हर फर्ज नमाज के बाद मांगो। और ये भी कह दिया बिना नामा मांगो, बिना नामा झूठने ना पाई अमल। और किससे कहा था आपने, अपने चहीते लाडले महबूब तरीन सहाबी जिनसे आपने कहा था मुझे तुमसे मोहब्बत है, अल्लाह की कसम मुझे तुमसे मोहब्बत। आप समझ गए होंगे ये कौन से साहबी हैं, क्या नाम का होगा भाई। अच्छा ये मेरी गलत फहमी थी, हम समझे आपको याद होगा दर्स का मतलब सबक, सबक याद नहीं फिर आगे सबक कैसे दिए जाए। हजरत माद इब्न जबल रजी अल्लाह अन्हु ये बड़े शहीद है साहबी हैं, इनसे आपने फरमा या माद इतनी वही को मां मुझे तुमसे मोहब्बत है, ये बहुत बड़ी बात है। तो उन्होंने कहा और अल्लाह के रसूल मुझे आपसे मोहब्बत, और वहां मोहब्बत वैसी नहीं थी जैसे हम लोगों की जवानी है, वाकई बड़ी मोहब्बत थी, वाकई बड़ी मोहब्बत। ऐसी मोहब्बत हजरत माद रजी अल्लाह अन्हु यमन गए, आपने उनको भेजा था, वहां से जब वापस आए तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपके आगे सजदे में गिर गए, मारे मोहब्बत के सजदे में गिर गए। आपने फरमा माज अल्लाह के अलावा किसी के आगे सजदा जायज नहीं। देख के आए थे यमन में वो पादरी, उनके आगे उनकी पब्लिक सजदा कर रही है, आप तो शहंशाह कौनैन है, जिनमें सालार बदर हुनैन है, आप तो महबूब रब्बुल आलमीन है, आप ज्यादा मुस्तैद है सजदे। ये सहाबा ही का मामला था, दीन इसी का नाम है, दिल के तकादे का नाम दीन नहीं है। उन्होंने देखा दरअसल ने सजदा किया, हमने कहा देखा है, सहाबा ने देखा, ऊंट ने सजदा किया आपको, साहबा ने देखा ऊंट सजदा करे, दरख्त सजदा करे, और हम आपके चहीते गुलाम हम ना करें, इजाजत मांग रहे आपने फरमा नहीं, मेरे लिए सजदा रखो। हजरत माद इब्न जबल रजी अल्लाह से आपने फरमाया, जिनसे कहा मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है, देखो माद हर फर्ज नमाज के बाद ये कलिमा जरूर कहना, कभी छोड़ना नहीं। इससे अंदाजा लगाइए वो कितने कीमती कलमे होंगे, अपने चहीते को आप सिखा रहे हैं और ताकीद क्या कह रहे हैं, हर फर्ज नमाज के बाद जरूर करना, नादा ना होना चाहिए। वो कलमे क्या है, ज्यादा लंबे चौड़े नहीं, तीन कलमे से अगर नहीं याद है तो याद करो, और याद है तो अच्छी बात है। हर फर्ज नमाज के बाद अल्लाहुम्मा अईननी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादती, सब कुछ इसमें मांग दिया अल्लाह के नबी ने, मांग दिया। सबसे पहली चीज
اے اللہ مجھے اپنے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، ذکر کی توفیق. اور سب سے بڑا ذکر کیا ہے؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، یہ بھی سب ذکر ہیں، بڑے افضل ہیں. مگر حقیقت میں سب سے بڑا ذکر کیا ہے؟ قرآن ہے. قرآن اللہ نے قرآن میں قرآن کو ذکر کا کہا، اتنا نحن نزلنا الذکر، ہم نے ذکر نازل کیا. ذکر نازل کرنے کی چیز ہے، کیا نازل کیا؟ اللہ نے قرآن. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. سب سے افضل ذکر کیا ہوا؟ قرآن پاک. اللہ جتنا اس سے خوش ہوتا، کسی چیز سے خوش نہیں ہوتا. تو کیا کہا؟ اے اللہ آپ توفیق دیے، مدد کیجیے میری، ہم آپ کا ذکر کر سکیں. اور اس کے بعد دوسری چیز، دوسری نعمت کیا مانگی؟ وہ شکری کا، مدد کیجیے ہماری، ہم آپ کا شکر ادا کر سکیں. دوسری چیز کیا مانگی بھائی؟ ہاں بھائی، دوسری چیز کیا مانگی؟ اتنی قیمتی چیزیں بتائی، وہ آپ سو رہے ہیں. پہلی چیز کیا مانگی؟ اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما، میری مدد فرما اپنے ذکر پر. اور دوسری چیز کیا فرمائی؟ وہ شکری کا، اور اے اللہ میری مدد فرما، میں تیرا شکر ادا کروں. اور ہم سب ناشکر ہیں، سب ناشکر ہیں. کتنی نعمتیں اللہ، سب ایک کشتی کے سوار. کیوں؟ شکر کی تو، شکر بہت بڑی عبادت، اور ناشکری بہت بڑا گناہ ہے. شیطان جب اللہ کے دربار سے نکلا اور اس نے جو زندگی مانگی تو اس نے کیا کہا تھا؟ لا تجد اکثرهم شاکرین، تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا اور اکثر تیرے بندوں کو ناشکرا بنا کے چھوڑوں. خدا کا دیا ہوا سب کچھ ہے، مگر ناشکری ہے دربار. جب اچھا ہوتا تو ذکر ہی نہیں، ناشکرا کتنے کہتے ہیں. جب اللہ خوب دے، صحت بھی ہو، عافیت بھی ہو، راحت بھی ہو، تو کچھ ذکر نہ کرے. اور جب تکلیف ہو، تھوڑا طبیعت خراب، گھاٹا ہو گیا کاروبار، یہ مصیبت آ گئی، وہ مصیبت آ گئی، جب اچھے حال تھے تو ذکر ہی نہیں کوئی. اور جب بھی ذکر کر رہا ہے تو خرابی کا ذکر کر رہا. ہم سب لوگوں کا حال ہے نہیں، بتائیے آپ، کوئی بتاتا ہے جان رہے کبھی؟ جیسے ڈاکٹر سمجھا ہو اپنے آپ، ایک دوسرے کو ڈاکٹر سمجھ رہا ہے. ڈاکٹر کے پاس جو لوگ جاتے ہیں وہ کون لوگ جاتے ہیں بتائیے؟ صحت لوگ جاتے ہیں، صحت پر جاتے ہیں، بیمار جاتے ہیں. تو بیمار آدمی کیا بتا؟ اپنی بیماری بتایا. جس آدمی سے مل رہے ہیں اس سے اپنی پریشانی بیان کر رہے. مریض تو خالی ڈاکٹر سے جا کے کہتے ہیں، آپ ہر ایک سے کہہ رہے. تو غلطی کی فرمایا اعنی علی ذکرک و شکرک. اور تیسری چیز کیا کہی؟ وحسن عبادتی، اور اللہ عبادت کی توفیق عطا فرمائیے. کیسی عبادت؟ پڑھ تو رہے نماز مگر ہے نہیں نماز، نماز میں ہے نہیں، دھیان کہیں اور ہے. یہ اچھی عبادت نہیں، عبادت ہے اچھی عبادت نہیں ہے. اے اللہ آپ عبادت بھی توفیق دے سکتے ہیں اور آپ اچھی عبادت بھی توفیق دے سکتے ہیں. ہم آپ سے مانگ رہے ہیں وہ اس میں عبادت ہی، اور اللہ اچھی تو عبادت کی توفیق عطا فرما. تو کیا کلمے ہیں تین؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسنی عبادتی. ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھنا، پڑھیں گے وہ انشاءاللہ. یہ خزانہ ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے امت کو ملا ہے. تو اگر ہم اس کو پڑھیں گے سچے دل سے تو دیکھیے گا قرآن پڑھنے کی توفیق ملے گی آپ. ورنہ ہزارہ تسبیح پڑھ لیں گے آپ، ہزار ہوگی، آپ کو بڑا مزہ آئے گا اس میں، مگر قرآن آپ نہیں پڑھ پائیں گے. قرآن پڑھیں گے آپ کو اجل ہوگی، قرآن میں دل لگ چھو نہیں رہا ہے. شیطان کیا کرتا ہے؟ چھوٹی چیز گوارا کر لے، بڑی چیز سے نجات مل جائے. شیطان کا حربہ ہے سب سے زیادہ، سب سے زیادہ جس چیز میں رکاوٹ شیطان پیدا کرتا ہے وہ کیا ہے؟ قرآن.
कुरान ना पढ़ने पाए, कुरान ना सुनने पाए, कुरान ना समझने पाए, और उम्मत की बीमारियों की वजह क्या है? कुरान मौजूद है मगर ना सुन रही है, ना समझ रही है, ना पढ़ रही। एड़ी चोटी का जोर लगाता है शैतान कि कुरान से बंदे को दूर कर दे। इसीलिए क्या कहा, कोई किताब पढ़ो तो औजिल्ला पढ़ने की जरूरत नहीं है, मगर जब कुरान पढ़ो तो पहले कह दो अल्लाह से, जब ही पढ़ पाओगे कुरान फस्तईन बिल्लाह मिनश शैतान रजीम, जब कुरान पढ़ो तो शैतान मर्दूद की शरारत से बचने के लिए अल्लाह से पहले पनाह मांगो, वरना पढ़ने नहीं देगा। और तरह तरह के हरबे उसके, तरह तरह के हर गड्ढे उसे, मौलवी का शैतान भी मौलवी होता है और आम आदमी का शैतान आम आदमियों की तरह होता है, पढ़े लिखो को पढ़े लिखो की तरीके से समझाता है। क्या लिखे साहब, दीन का काम है, ये भी दीन का काम है, ये भी दीन का काम, तो एक काम में तो हम लगे हुए, क्या सारे काम हम ही करें, क्या सारे काम हम ही करें, भाई दीन का काम तो कर ही रहे हैं। कुरान की तिलावत करना, कुरान को सुनना, कुरान के मानी को समझना, ये भी दीन का काम है। तो जब हम एक दीन का काम कर रहे हैं तो परेशानी के अल्लाह के आगे कहते हैं एक दिन का काम तो कर रहे हैं, ये दूसरा दिन का काम करने के लिए क्या फरिश्ते आएंगे आसमानों से? ये शैतानी वसवसा है, ये तो बहुत बड़ी चीज है, इसके वसवसों को समझना बड़ा मुश्किल है। शैतान के वसवसे बड़े खतरनाक, बड़े बड़ों को उसने गुमराह कर दिया। उसने कहा था शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसे शख्स से रहमतुल्लाह अलैह, तुम जैसे नाम कितने लोगों को मैं गुमराह कर चुका हूं, बच गए तुम मेरे नाव से। तो हम लोग क्या है, न इल्म है, न तक्वा है, न अल्लाह का खौफ है, न खशियत है, बस खन्नाक दिमाग में भरा हुआ हम लोग कर रहे हैं, ये ठीक है, इतना काफी है। शैतानी वसवसा है। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, वाकई अल्लाह वाले ही समझ सकते हैं, हम लोगों से कोई नहीं समझ सकता। हजरत ने फरमाया कि एक आदमी कुरान पढ़ता है एक बारह रोज, उसके दिल में यह ख्याल आता है, मियां खाली कुरान पढ़ते हो तुम समझते तो हो नहीं, खाली अरबी में कुरान पढ़ो तिलावत करो, माने तो समझते भी हो तुम, क्या फायदा इससे, माना समझा करो। अब आप बताइए, जो दिल में उसने ख्याल डाला, ये नेकी का ख्याल डाला या बुराई का? नेकी है ना, पहले खाली अल्फाज पढ़ लेते, वो क्या कह रहा है, खाली लफ्ज मत पढ़ो, समझो भी तो, ये नहीं कह रहा शराब पियो, ये नहीं कह रहा जुआ खेलो, ये नहीं कह रहा पढ़ना छोड़ दो। देखिए कितनी दूर से चल रहा है, पहले लगा कि जेन को उसमें डाला कुरान रोज पढ़ते हो मगर समझते तो नहीं, क्या फायदा, कुरान पढ़ो भी और समझो भी। तो उसने कहा ये तो नेकी का ख्याल है, चलो आज से समझना शुरू करते हैं। अब उसके बाद वो कुरान की तिलावत भी करता था, अब उसके बाद माने पढ़ना शुरू किए उसने। अब जाहिर बात है एक पारा पढ़ता था, जब उसका तर्जुमा भी साथ साथ पढ़ेगा तो कितना पढ़ेगा, अब एक पारा नहीं बचा, कितना बचा, आधा पारा का शैतान का हरबा है, ये भी शैतान का हरबा है, हमला है शैतान का। कैसे हमला है, कहा कि कुरान की तिलावत करना सबसे बड़ी इबादत है, उस तिलावत की मिकदार को उसने कम करा दिया। माना नहीं समझो, अरे माना समझ रहे हैं, तिलावत भी कर रहे हैं तो दोनों काम एक ही टाइम पे हो रहे हैं, तिलावत कर दी। फरमा उसको जलील करने का तरीका यह है कि हाँ माना भी समझेंगे, पहले एक पारा पढ़ते थे, एक पारा भी पढ़ेंगे और माना को समझने के लिए अलग से वक्त निकालेंगे, तब जलील हो, तब जलील हो। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहमियत भी बताई और कहा अल्लाह से तौफीक मांगो, और क्या कहा, एक मरतबा मांगना काफी नहीं, फजर में मांग लिया बस, हर नमाज के बाद हो सकता है कोई गलती हो जाए, शैतान बहका दे, फजर में मांगो, जोर में मांगो, असर में मांगो, और मगरिब में ईशा मांगो, आंख खुले तो मांगना शुरू करो।
मतलब है इसका, दिन भर मांगते हो। अल्लाह हम सब को तौफीक अता फरमाए। तो कुरान पाक की इस मुबारक सूरत में अल्लाह ताला ने क्या बयान किया है, ये उन सूरतों में से है जिसके बारे में आता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा था, अल्लाह के रसूल क्या बात है, आप बूढ़े हो गए, आप पे बुढ़ापा नजर आ रहा है। बूढ़े तो मतलब आपके सर के और दाढ़ी के बाल सफेद है, ये मतलब नहीं है। आपके सर मुबारक और दाढ़ी में 17 बाल से ज्यादा सफेद नहीं हुए थे 63 साल की उम्र बाद। मतलब ये है आप तो अच्छे खासे थे, आप कमजोर दिख रहे हैं मुझे, क्या बात है, आप कब, आप बुढ़ापा का नहीं हो गया, हैरत की बात है। तमाम सहाबा में ये सवाल किसने किया, किसने किया, देखते सब सहाबा, मोहब्बत सब सहाबा को है, मगर ये सवाल अगर निकला तो किसकी जबान से निकला, अबू बकर से। इसका मतलब ये है सब चाहते थे आपको, सब मोहब्बत करते थे, मगर सबसे ज्यादा मोहब्बत आपको, आपसे किसको थी, अबू बकर सिद्दीक हर चीज में आगे बढ़े। क्यों, दोस्तों से भी मिल रहे हैं, रिश्तेदारों से मिले, कोई नहीं कह रहा है। माँ ने जो देखा तो फौरन क्या कहा, क्या बात है, दुबले मालूम हो, ये माँ ही लोग है, नहीं क्या बात है, वो चेहरा उतरा हुआ लग रहा है, ये माँ कह रही और कोई नहीं कह रहा। सिद्दीक अकबर ने यह बात कही, आपने जो जवाब दिया वो सुनिए, आपने फरमाया शैबतनी रूह वल वाकिया वल मुरसलात वअम्मा यतसाअलून इदा शम्स कुफ्फिरत। 5 सूरतों के नाम लिया आपने, आपने फरमाया मुझे बूढ़ा कर दिया सूरे हूद ने, सूरे वाकिया ने, सूरे मुरसलात ने जो इससे पहले सूरत खत्म हुई, और सूरे नबा ने यानी अम्मा यतसाअलून जो ये सूरत चल रही है, और इदा शम्स कुफ्फिरत में। क्यों, इन सूरतों में अज़ाब का तज़किरा है, अज़ाब का तज़किरा है, और अज़ाब किसको मिलेगा, मेरी उम्मत में अच्छे भी होंगे, मेरी उम्मत में खराब भी होंगे, मेरी उम्मतियों को अज़ाब मिलेगा। बाप चाहे जितना नाराज हो, चाहे जितना नालायक उसका बेटा हो, लेकिन बेटे की तकलीफ से बाप का दिल दुखता है या नहीं दुखता ही होता है, चाहे जितना नालायक हो दुखता है। और सगे माँ को, सगी माँ को औलाद से इतनी मोहब्बत नहीं हो सकती जितनी मोहब्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हर उम्मती से है। इसलिए जब इसमें आदाब का तस्करा आता था तो फिर की वजह से आपके ऊपर बुढ़ापा तारी हो गया, जोफ तारी हो गया। फिक्रे ही आदमी को बुढ़ा बुढ़ा कर देती है, हालात बुढ़ा बना देते हैं, हालात की वजह से, फिक्रों की वजह से, टेंशन की वजह से आदमी बुढ़ा। आपने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इमरातिन तुशय्यिबुनी क़ब्ल अल-मशीब, ऐ अल्लाह मैं ऐसी बीवी से पनाह मांगती हूँ, मांगता हूँ जो बुढ़ापा आने से पहले मुझे बूढ़ा कर दे। क्यों, अगर मर्जी के मुताबिक बीवी है तो सुकून है, और अगर वो मर्जी के खिलाफ है, बद अखलाक है, बद किरदार है, अल्लाह ना करे बद किरदार है, तो कुछ कहते हुए भी नहीं बन रहा है, बदनामी भी हो रही है, तो आदमी क्या होगा, बुरा हो जाए, फिक्रों में बुरा कर दिया। कुरान क्या कहता है, यौमा यजअलुल विलदान शीबा, कयामत के दिन बच्चों को बूढ़ा बना देगा, कैसे, कैसे बना देगा, क्यों, इतना हौलनाक, इतना खतरनाक है कि फिक्र में बच्चे होंगे कि बूढ़े हो जाए। तो उन सूरतों में से ये सूरत भी है। अल्लाह के नबी को तो इतनी फिक्र हमारे बारे में, कुछ हम लोगों को भी दर्द होना चाहिए कि अल्लाह के नबी को हमारी वजह से तकलीफ उठा रहे हैं, लिहाजा हमको हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम को हसीयत नहीं पहुंचाना चाहिए। कब्र पाक में आमाल आपके सामने उम्मत के पेश होते हैं, अच्छे अमल होते हैं तो फिर आपको खुशी होती, और अमल खराब होते हैं तो आपको तकलीफ होती, जिंदगी में भी तकलीफ।
तकलीफ में है और आज भी तकलीफ में है। नबी को तकलीफ देने के बाद अल्लाह की रहमतें नाजिल हो, मदद हो नहीं सकता। आज जो दुनिया का नक्शा बदला हुआ है उसकी वजह क्या है? अल्लाह के नबी के दिल दुखाने वाले बहुत हैं और कोई बहन नहीं है। कौन है वो? कौन है वो? सब अपने ही हैं, सब गुलामी ही हैं। कलमा पढ़ने वाले कलमा पढ़ने वालियां हैं। ज्यादा तफसील में जाने की क्या जरूरत है? हर नमाज से अल्लाह के नबी को राहत मिलती है। हर नमाजी की नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। उम्मत नमाज पढ़ती है तो आपके दिल को सुकून मिलता है, और नहीं पढ़ेगी तो आपके दिल को बेचैनी होगी। छोड़ दीजिए पूरी दुनिया का जायदाद, घर देखो, घर अपना नमाजी दादा है या नमाजी दादा बेनमाजी दादा? फिर तकलीफ अल्लाह के नबी को पहुंचाने वाले दादा है नहीं, होगा या नहीं? नमाज कौन पढ़ेगा? काफिर मुसलमान नहीं पढ़ा। अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला सही समझ अता फरमाए। तो कुरान पाक की मुबारक आयतों में अल्लाह तआला ने क्या फरमाया? इन यौमल फसल कान मीकाता, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है। फैसले का दिन मुकर्रर है कि कयामत का दिन मुकर्रर है। जगह और सजा का फैसले का दिन मुकर्रर है। तुम्हारे इनकार करने से कि कयामत नहीं आएगी, चलेगा नहीं। तुम अगर जल्दी मचाओ, लाओ कहां है कयामत? अज्जिल लना हिसाबना कब्ल यौमिल हिसाब, पहला हिसाब से पहले ही हमारा हिसाब कर दीजिए। जल्दी मांगो तो जल्दी मांगने से भी क्या होगा? उसका वक्त मुकर्रर है, जो वक्त पूरा होगा जब ही आएगी कयामत। वो वक्त क्या है? जितने बंदों को अल्लाह को दुनिया में पैदा कर रहा है, जब वो सब दुनिया में आ जाएंगे और सब अपने अपने अमल कर चुकेंगे, तो अल्लाह इस दुनिया को मिटा करके जब ही तो जरा वो सजा देगा। अभी कितने ऐसे हैं जिनको सजा वाले काम करना है उनके लिए सजा जब ही तो मिले, अभी पैदा ही नहीं हुए, अभी पैदा नहीं हुए, अभी काम उन्होंने नहीं किया है, उनको बदला कैसे मिले? कयामत तक जितने पैदा होने वाले हैं, जब वो सब पैदा हो चुके होंगे, अच्छे बुरे अमल कर चुके होंगे, तो उसके बाद फिर अब बदले का दिन है, ये दुनिया मिटा दी जाएगी और फैसले का दिन आ जाएगा। फसल के माने हैं जुदा करना, अलग अलग कर देना। दुनिया में अच्छों को और बुरों को अलग करना मुमकिन ही नहीं। क्यों? दुनिया में अशरार अबरार, अच्छे बुरे, काफिर मोमिन, सब हर चीज में शरीक है, हर चीज में शरीक है। नहीं, ऊपर जो छह आयतें बताई हैं, अलग न जाहिल्लाहुआबिहादा, क्या जमीन को हमने बिछौना नहीं बनाया है? तो बिछौना किसके लिए है? खाली मोमिन के लिए? अरे मोमिन भी सो रहा है, काफिर भी सो रहा है, शराबी भी सो रहा है, नमाजी भी सो रहा है। जमीन में शरीक, आसमान की छत होने में शरीक, पानी के बरसने में शरीक, सूरज की रोशनी में शरीक, फलों में शरीक, हवा में शरीक, हर चीज में शरीक। आज सब शरीक हैं, एक दिन ऐसा आएगा अलग अलग। कौन जो मुस्तहिक है वो ही रहेंगे, वो जन्नत में जाएंगे, और जो गैर मुस्तहिक है अलग। आवाज आई है मुजरिमों अलग हो जाओ, बहुत दिन हमारे बंदों के साथ तुम रहे, वो दुनिया थी, ये आखरत है, ये बदले का दिन है, अलग हो जाओ। हदीस में क्या आता है? बेनमाजी आदमी कहां खड़ा होगा? मैदान महशर पर कहां खड़ा होगा? कहां खड़ा होगा? हदीस में है, मशहूर हदीस है, उसका हशर किसके साथ होगा? कारून, फिरौन, हामान, शद्दाद, उमैया इब्ने खलफ, उबै इब्ने खलफ के साथ होगा। लाख चाहेगा अल्लाह के नबी के झंडे के नीचे खड़े हो रहे, मगर क्या कहा जाएगा? वमताज जो हमारी और मुझे है मुझे वो अलग, दूध का दूध पानी का पानी अलग हो जाएगा। इन योम फसली का अभी पाता, बेशक फैसले का दिन मुकर्रर है।
किस दिन हो गए फैसले करीब, यौम युनफखु फिस्सूर, जिस दिन सूर में फूंक मारी जाएगी। और कौन सूर में फूंक मारेगा, कौन सा फरिश्ता है वो? हजरत इज़राफ़ील अलैहिस्सलाम। बस सूर हाथ में है और इंतजार में है, पसीना पहुंच रहा है, कब अल्लाह का हुक्म हो और उसे भूख मार। ये दिन सूर में भूख मारी जाएगी, फतातून अफवाजा, तो तुम सब आओगे फौज दर फौज, गौर दर गौर, गिरो दर गिरो, तुम सब के साथ। कोई ऐसा नहीं होगा जो अल्लाह की अदालत में आएगी, सबको आना पड़ेगा। अल्लाह के दाई उबारने वाले के पीछे चलेंगे सब, कोई कान नहीं हिलाएगा। लाई वजह उसकी आवाज में वो कड़ी नहीं है, ऐसा जो दुनिया में टेढ़े टेढ़े चलते थे, सब सीधे चले, बड़ी तेजी से दौड़ेंगे। यो मरुण सबू फिर पूरी फतह अनुन अफवाजा, जब सूर में भूख मारी है तो तुम आओगे फौज दर फौज। सूर में भूख दो मरतबा मारी जाएगी, एक मरतबा मारी जाएगी तो सारी दुनिया में मौत का सन्नाटा जारी होगा, सब खत्म, हत्ता कि सूर फूकने वाला फरिश्ता भी खत्म हो जाएगा। जिब्रील मिकाईल इज़राफ़ील इज़राइल सब खत्म, अकेले अल्लाह रहेगा। और क्या कहेगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी है हुकूमत, कोई जिंदा हो तो जवाब दे। मौत का राज और सन्नाटा होगा, अल्लाह खुद कहेगा लिल्लाहि अल-वाहिदिल कहार, उस अल्लाह की हुकूमत है जो अकेला है, कहार गालिब है, जबरदस्त है, सब जबरदस्त है उसके। दोबारा फिर सूर फूका जाएगा, कितना फासला होगा दोनों में, हदीस में आता 40 साल, कितना फासला 40 साल। और दोबारा जब फूकेगा तो लोगों में जिंदगी होगी, अर्शे आदम से बारिश होगी, और इस तरीके से इंसान, इस तरीके से इंसानों के जिस्म तैयार हो जाएंगे, जैसे बीज को डाला जाता है मिट्टी में और उसके बाद इतना बड़ा दरख्त उससे निकलता है। जहां जहां जर्रे बिखरे हुए इंसानों के होंगे वो सब इकट्ठा हो जाएंगे और पुतले तैयार हो जाएंगे, और उसके बाद का सब कुछ गल जाता है लेकिन एक हड्डी बाकी रहती है। वो कौन सी हड्डी? रीढ़ की, दुम के पास की हड्डी, निचला हिस्सा ये बाकी रहती, इसको बीज समझिए। बाद में पूरा जिस्म बन गया, बनने के बाद फिर हुक्मों का सूर फूको, सूर फूकेंगे तो सब के सब जिंदा हो जाएंगे। फैदा हूं कियामों या दूर, सब एकदम से उठ के खड़े होंगे और मारे हैरत एक दूसरे को देख रहे होंगे, ये क्या हुआ। अल्लाह फरमाता है फतह पूरा फाजा, तो तुम आओगे फौर दर फौर, अब अल्लाह की अदालत में पेशी होगी और सब आए। यो मनकुल्ला मुनाफिक भी इमाम ही, फौर दर फौर का मतलब हर उम्मत अपने नबी के साथ आई, जितने अंबिया हैं उन सब की उम्मतें आएंगी नबियों के साथ, फिर उम्मतों में से भी मोमिन अलग और काफिर अलग, मोमिनों के अलग गिरो, काफिरों का अलग, फिर काफिरों में भी शराबी अलग, जुआरी अलग, बुतों की पूजा करने वाले अलग, सितारों की पूजा करने वाले अलग, दरख्तों की पूजा करने वाले अलग, पानी की पूजा करने वाले अलग, अकीदे के एतबार से जिनके अलग अलग अकीदे थे वो अलग खड़े हैं उनके, और अमल के एतबार से जिनके अमल अलग अलग थे वो अलग अलग होंगे। ईमान वाले अलग हो, फिर ईमान वालों में भी कई तबके होंगे। अल्लाह के अलावा भी दूसरों से भी मदद मांगा करते थे, गुमराह हो गए थे, कोई कुरान को हदीस को नहीं मानता था, कोई हदीस के बाद सहाबा को नहीं मानता था, ये सारे फिरके सारी जमातें कितने हो गए उम्मत में, फिर 73 कितने हो गए, ये सब के सब आए, गिरोह दर गिरोह, जमात जमात। अब उधर ने दिफाई फरमाते हैं कैसे आएंगे ये भी बताया,
तरह से लोग मैदान महशर में आएंगे। कुछ लोग तो आएंगे बाकायदा उनके पेट भरे हुए होंगे, आराम से घोड़ों पर सवार होकर के मैदान महशर में आए, उमदा दिल के घोड़ों पर सवार होकर आए। और कुछ लोग आगे पैदल चल करके, और एक दफा ऐसा होगा जिनको मुंह के बल घसीट करके लाया जाए। हम लोग तो सुन लेते हैं और फिर क्या दिल से फैसला कर लेते हैं, क्या फैसला कर लेते हैं, ये तो काफिरों के बारे में बारे बारे थोड़ी। अल्लाह वाले जब सुनते थे तो बहुत डरते थे, पता नहीं कौन से गिरोह में हो, पता नहीं कौन से गिरोह में होंगे। अल्लाह पे नियाज है, हमारी नई इबादत कुछ भी तो नहीं है उसकी शान के लाए, क्या मालूम कौन सी बात नागवार गुजरे और ये फैसला हो जाए, क्या मालूम कब कलमे कुफ्र निकल जाए और सारी नेकियां जल करके रात का ढेर बन जाए और हम समझे हम बड़े मुकद्दस हैं, बड़े पाक हैं। अल्लाह वालों को आ गया था ऐसे रहे या कि वैसे रहे। अल्लाह सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत खान जी रहमतुल्लाह अलैह बैठ हुए, फरमाते हैं ऐसे रहे या कि वैसे रहे, वहां देखना है कि कैसे रहे। यहां कुछ एतबार नहीं, वही का एतबार है, एतबार साथ में को होता है, डरते रहना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है जिस दिन तुम सब के सब आओगे फौर दर फौर, वफू की हदीस समाओ फकान अब आबा, और खोल दिया जाएगा आसमान और हो जाएंगे उसमें दरवाजे ही दरवाजे। आसमान में दरवाजे तो पहले से मौजूद हैं, सब एक साल जब खुल जाएगा तो ऐसा लगेगा जिसमें बहुत सारे दरवाजे एक साथ खोल दिए गए। काहे के लिए खोला जाएगा आसमान, फरिश्तों के उतारने के लिए। मैदान अदालत में अल्लाह के दरबार में फरिश्ते उतरे हैं, यौम तशक्कक़ुस समाउ बिल ग़माम वनुज़िल मलाइकतु तंज़ीला, जिस दिन आसमान फटेगा बादल के ऊपर से और फरिश्ते उतारे जाएंगे और चारों तरफ से इंसानों को घेर ले। अल्लाह का वादा आसमान जिसके बारे में अभी ऊपर क्या बताया था, वबनैना फौकुम सबअन शिदादा, और हमने तुम्हारे ऊपर सात मजबूत आसमान बनाए जो क्रेक नहीं हुए, इसमें फर्क नहीं आया। उस दिन क्या होगा, यह आसमान फट जाए। जब आसमान का यह हाल होगा जमीन का क्या होगा, कहोगे सुनिए, वसुयिरतिल जिबालु फकान सराबा, और हटा दिए जाएंगे चला दिए जाएंगे पहाड़ और वो बन जाएंगे चमकता हुआ रेत। जमीन का क्या होगा, जमीन को इसी से समझ लो, जमीनों को कौन ठहराए हो, कौन रोके हुए हिलने से, पहाड़ की मेखे ही तो है। जब पहाड़ जैसी मजबूत चीज क्या हो जाएगी, अपनी जगह से हटा दी जाएगी, बिल्कुल हमवार मैदान, ला नाफिया इवजा वला अमता, नहीं देखोगे कहीं कोई टीला कोई आड़ कोई दरा कुछ नहीं, और जमीन को इस तरह साफ बना दिया जाएगा जिस तरीके से बिस्तर के ऊपर सिमटे पड़े हुए हो और वो खींच के सही कर दिया जाए, कोई छुप नहीं सकेगा, सारे मैदान महशर में मौजूद होंगे। सराबा, तो पहाड़ कैसे हो जाएंगे सराब, सराब कितने कहते हैं, चमकता हुआ रेत जब दोपहर में नजर आता है दूर से तो क्या लगता है, पानी, और जब करीब आदमी पहुंचता है तो देखता है कुछ भी नहीं, कहा पहाड़ चमकता हुआ रेत बन जाएंगे, ऐसा लगेगा ये पहाड़ क्या है, ये पहाड़ है। तहसबुन रहा जागीरा वगैरह जीवन तक सब हुआ, और तुम पहाड़ों को देखोगे और ऐसा लगेगा ये जमे हुए हैं, फर्मा नहीं, वही अतम उम्र सहाब, पहाड़ इस तरह चल रहे होंगे जैसे बादल चलता है, बादल चलता है और उसके बाद वो भी खत्म हो जाएगा। इन जहन्नम कानत मिरसादा, बेशक जहन्नम है इंतजार की जगह, जहन्नम है इंतजार की जगह, जहन्नम से मुराद है जहन्नम का पुल, जहन्नम के ऊपर जो पुल है वो कैसा है, जैसे गोमती का है, कैसा है, तो भाई
ऊपर है और इस पुल से हर एक को गुजरना पड़े। वली कुतुब अब्दाल नबी सहाबी कोई बचेगा नहीं। वही मेन को इल्ला वारी वहां कान आला वक्ति का हतम मकदिया, तुम में से कोई ऐसा नहीं है जिसको उस पर वारिद न होना पड़े। ये अल्लाह का फैसला है, गुजरेंगे सब। और जहन्नम के ऊपर पुल बना हुआ है, वहां गुजरे फिर क्या होगा? का वहां जो है चेक पोस्ट बने हुए चौकियां, फरिश्ते चेकिंग करेंगे तीन जगह, जिसके पास टिकट होगा जन्नत का उससे पहले जाओ, और जिसके पास नहीं होगा उसको वही जहन्नम में डुबो दे। अल्लाह फरमाता जहन्नम में इंतजार की जगह, वहां फरिश्ते इंतजार कर रहे हैं। किसका? जो बुरे लोग हैं उनको सजा देने के लिए इंतजार कर रहे हैं, और जो नेक लोग हैं उनको जजा देने के लिए इंतजार कर रहे हैं, उनका इस्तेमाल करने के लिए इंतजार कर रहे हैं। इससे पहले आया अल्लाह क्या कहेगा? खुदू पकड़ो इसको, फगुल्लू तौ बिनाओ, ثم في سلسله ذروها 70 ذراعا فاسلكوا، फिर ऐसी जंजीर में जिसकी लंबाई 70 गज है इनको पिरो दो, जैसे तस्बीह के दाने धागे में पिरोए जाते हैं। जैसे खुदा कहेगा पकड़ो इसको, नाम कितने फरिश्ते उस मुजरिम को पकड़ने के लिए दौड़ पड़े, अजाब देने के लिए फरिश्ते इंतजार कर रहे हैं। और नेक जो बंदे होंगे उनके इस्तेमाल के लिए फरिश्ते इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही वहां पर पहुंचे क्या कहेंगे? अल्लाह का खाफ वला तहजनू, मियां खौफ मत करो, गमजदा ना हो, नहु औलिया रुकू फिर हयात दुनिया, हम तुम्हारे साथी थे दुनिया के अंदर भी और यहां भी हम तुम्हारे साथी हैं, तुम्हारे साथ अच्छा मामला। अल्लाह हमको हम सबको उन्हीं में शामिल फरमा, और सख्त तरीन अंधेरा होगा। ये भी इससे पहले गुजर चुका, इतना खतरनाक पुल और ऊपर से सख्त तरीन अंधेरा का रोशनी यही मिलती इसी दुनिया में, जो वहां काम आएगी। सूरह कहफ पढ़ने से पुल सरात पर रोशनी मिलेगी, दुरूद शरीफ पढ़ने से रोशनी मिलेगी, कुरान पढ़ने से रोशनी मिलेगी, और हज में कंकरियां मारने से रोशनी मिलेगी, सर के बालों को मुड़वाने से रोशनी मिलेगी, अंधेरे में मस्जिद में जाने से रोशनी मिलेगी। ये सारी रोशनियां कहां मिलती हैं? यही मिलती हैं, यही से ले लो, यही काम आएगी। अल्लाह ताला फरमाता है लिताग़ीना मआबा, गुजरेंगे तो सब जहन्नम के ऊपर से, लेकिन जहन्नम ठिकाना किसका है? लिताग़ीना मआबा, वो सरकश लोगों का ठिकाना है। सरकश शरीर ताकि कहते हैं ऐसे आदमी को जो नाफरमानी में हदों को पार कर गया। जहन्नम से गुजरेंगे सब, मगर वो ठिकाना किसका है? इंतहाई सरकश। को इंतहाई सरकश कौन होता है? काफिर, बेईमान, यही तो रहेगा हमेशा जहन्नम में। और अगर ईमान वाला है, बदअमली उसने की है, तो अपने गुनाहों की सजा पाने के बाद जहन्नम से निकलेगा नहीं निकलेगा? वो शरीरों का ठिकाना है, सरकशों का ठिकाना है। कितने दिन रहेंगे जहन्नम? लाबिसी नफिया आबा, रहेंगे उसमें बेइंतहा जमाने तक, कर्मों तक। आप हकम की जमा है, और हकम किसे कहते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह की रिवायत फरमाते हैं एक हकम होता है 80 साल का। कितने का? 80 साल का। और एक साल में महीने होते हैं कितने? 12। और एक महीने में दिन होते हैं 30, और एक दिन होगा 1000 साल के बराबर। कितना बनेगा कुल मिलाकर के? 2,88,00,000 बरस तक। यही तो हदीस में आया है, एक फर्ज नमाज अगर आदमी छोड़ेगा जानबूझ कर कितने दिन जलना पड़ेगा? 2,88,00,000 बरस तक। एक हमल हुआ वो कितने दिन रहेंगे? लाबिसी नफीहा आबा, मुद्दतों तक रहेंगे उसमें, इतना लंबे तक रहेंगे। जब एक हमल खत्म होगा दूसरा शुरू हो जाएगा, वो खत्म होगा तीसरा शुरू हो जाएगा, ये कभी खत्म नहीं होगा। कहा कब तक रहेंगे? खालिदी नफीहा अबदा,
ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. اور اللہ فرماتا اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, فرما لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا, اور نہیں چکھیں گے اس میں ٹھنڈک. ایک ہے کھانا اور ایک ہے سیر ہو کے پی لینا اور ایک ہے چکھ لینا. نمک چکھو, نمک کیسے چکھا جاتا ذرا سا بالکل. اللہ بتانا کھانا پینا کیا نصیب ہوگا, نہیں چکھیں گے اس میں ٹھنڈک. ٹھنڈک کا مزہ نہ دل میں ٹھنڈک ہے, نہ آنکھوں میں ٹھنڈک ہے, نہ زبان میں ٹھنڈک ہے, آگ ہی آگ ہے, آگ ہی آگ. ولا شرابا, اور نہ ان کو پینے کی چیز ملے گی خوشگوار چیز, ٹھنڈا پانی پیپسی ہے کوکا کولا کچھ نہیں ملے گا وہاں پینے کے لیے. کیا ملے گا؟ فَإِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا, مگر کھولتا ہوا پانی. حمیم ایسے پانی کو کہتے ہیں جس کو اتنا کھولایا جائے اتنا کھولایا جائے اس کے بعد کھولنے کی کوئی لمٹ باقی نہ رہے, انتہائی گرم پانی جس کو پیے گا آدمی, اور جیسے پیالہ منہ کے قریب کرے گا پورے چہرے کی کھال اسی میں آ جائے, اور اوپر کا ہور آنکھوں کو چھپا لے گا ورم کی وجہ سے, اور نیچے کا ہور سینے تک لٹکائے گا, دانت باہر نکل آئیں, اور اس کے بعد جب اندر جائے گا پیٹ کے نیچے اترے گا تو کیا ہوگا, آگ لگا دے گا ساری آتے آتے کٹ کے گر جائیں. اللہ سب کی حفاظت کر, پوری امت کی حفاظت فرمائے. الا حمیما وغساقا, اور کیا ملے گا پینے کے لیے, بہتا ہوا پیپ, پیپ پسینہ, جہنمیوں پر زخموں کو دھوبن, خون پیپ پسینہ, یہ پینے کے لیے دیا ہے. یہ تو کوئی آدمی پی نہیں سکتا, کہا اللہ پیاس کو عذاب بنا کر مسلط کر دے گا, آدمی اس کو پیے گا کیسے پیے گا, فشاربون علیہ من الحمیم فشاربون شرب الہیم, اس کو پیے گا ایسے جیسے بہت پیاسا اونٹ پیتا ہے, کیسے پیتا ہے سلیم ہی ہٹا اندر سے آگ بھی لگ رہی ہو پی بھی رہے. اللہ جب عذاب دینے میں آئے تو اس سے خطرناک عذاب کوئی نہیں دے سکتا. لا يعذب عذابه احد, اس جیسا عذاب کوئی نہیں دے سکتا. ولا يوثق وثاقه احد, جیسے مجرم کو وہ جکڑ سکتا ہے کوئی نہیں جکڑ سکتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جزاء وفاقا, اتنی خطرناک سزا, یہ تو بھائی بہت ہوئی. اللہ فرمایا جزاء وفاقا, پوری پورا بدلہ ان کو دیا جائے گا, جتنے عمل تھے اتنی ہی سزا دی جائے گی. یہ جو سزا ان کو مل رہی ہے کیسی ہوگی, بالکل رتی رتی حساب کر کے دی جائے گی, جیسے عمل تھے ویسے ان کو سزا دی جائے گی. کیوں, ان کا جرم کیا تھا؟ انہم کانوا لا یرجون حسابا, یہ امید نہیں رکھتے تھے کہ حساب بھی ہوگا, اندیشہ ہی نہیں تھا. یہ حساب کھاؤ پیو مست رہو, کیسا حساب کیسی جنت جاننا, یہ معمولی چیز ہے, بڑے مجرم ہیں. یہ اندیشہ نہیں رکھتے, امید نہیں رکھتے تھے حساب کی. جس کو حساب کی امید ہوتی ہے وہ اپنا حساب مینٹین کرتا ہے, نہیں کرتا, چھاپا مار سکتا ہے, چیکنگ ہو سکتی, امید ہی نہیں رکھتے. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا, اور وہ آیتیں ہماری جس میں ذکر ہے قیامت ہوگی, حساب ہوگا, کتاب ہوگا, اور سزا ہوگی, جزا ہوگی. جب پیغمبر سناتے تھے تو ان کا خوب انکار کرتے تھے, ان کو جھٹلاتا بلر, ایسا ہو سکتا ہے بھائی؟ حیات حیات لما توعدون, نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. پیغمبر جس کا تم سے وعدہ کر رہے ہیں یہ کہاں ہو سکتا. اللہ فرماتا ہے وکذبوا بآیاتنا کذابا, اور جھٹلاتے تھے ہماری آیتوں کو خوب جھٹلانا, خوب جھٹلانا. ان کا جرم اتنا بڑا تھا ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے جرم کتنے دن تک کیا؟ ارے کب تک کیا؟ کتنی زندگی تھی ان کی؟ 60 سال, 70 سال, 80 سال, 100 سال, اور سزا کتنی ملے گی؟
ये तो भाई बदले से ज्यादा लग रहा है, ज्यादा वादा नहीं लग रहा है। ये जब तक जिंदा रहे क्या करते रहे, अल्लाह की आयतों को झुठलाते रहे। और वो तो मौत ने इनका आके खात्मा जबरन कर दिया, अगर ये जिंदा रहते जब तक इनके इरादे क्या थे, मुसलमान हो जाएंगे, क्या इरादे थे, यही करते रहे, कोई लिमिट नहीं थी, इंतहा नहीं थी इनकी, इसलिए इनको सजा भी इसी तरीके से दी जाएगी। अल्लाह तआला वकुल शैइन अहसैनाहु किताबा, और हर चीज को हमने गिन लिया है लिखकर। बंदे तो भूल भी गए, किसी गाली देने वाले ने पूछो कितनी गालियां दे चुके, कुछ हिसाब है तुम्हारे पास है? और सुभान अल्लाह जो तस्बीह पढ़ते हो 33 मरतबा सुभान अल्लाह, और 33 मरतबा और 34 मरतबा अल्लाह ऊपर कब से पढ़ो, कितनी हो गई होगी, कुछ हिसाब है नहीं का? गुनाह करने वाले को गुनाह याद नहीं, नेकी करने वाले को नेकी याद नहीं। अल्लाह मतलब कुल शैइन अहसैना, हमने सब को गिन रखा है किताबा, और लिख के गिन रखा है, बाबा ने लिखवा दिया है, महफूज है। का कयामत के दिन वो दफ्तर खुलेगा, कितना बड़ा दफ्तर होगा, जैसे समंदर, समंदर के किनारे खड़े हो तो पानी कहीं खत्म होता दिखता है, जहां तक नजर जाए आपकी समंदर ही समंदर, पानी ही पानी, जहां तक नजर जाएगी आदमी का नाम है आमाल खुला हुआ है, वो सब भरा हुआ है, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है, छोटी चीज भी है बड़ी चीज भी है, इंसान उसको देखेगा थरथराएगा सब कबाएगा, और क्या क्या कहेगा, माल हादल किताब, ये कैसी किताब है, ला युवानी वो सभी रकम वाला कबीरा, न इतने छोटी चीज को छोड़ा ना बड़ी चीज को छोड़ा, सब कुछ लिखा हुआ है, हम तो करके भूल भी गए थे। अल्लाह ताला फिर क्या कहेगा उनसे, फदूकु फलन नज़ीरकुम इल्ला अज़ाबा, चखो तुम अज़ाब, हम तुम्हारे अज़ाब को बढ़ाते ही चले जाएं, इतना है फिर उसके बाद इससे बढ़ते, फिर उसके बाद इससे बढ़ते। कुरान की सबसे सख्त आयत, कुरान की सबसे सख्त आयत यही है, हजरत कतादा कहते हैं कुरान पाक की सबसे सख्त तरीन को अगर आए थे तो यही है, क्या हम तुम्हारे अजाब को बढ़ाते ही चले जाएंगे, कहीं उसका खात्मा नहीं होगा, एक से बढ़ते एक से बढ़ते। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए अजाब वाले कामों से। जब अजाब का जिक्र आता है तो फौरन अल्लाह उसके बाद सवाब का जिक्र करता है, जहन्नम के जिक्र के बाद फौरन जन्नत का जिक्र करता है, और अशरार बुरे लोगों के बाद फौरन अबरार अखियार नेक लोगों का तज़किरा फरमाता है। अल्लाह ने फरमाया मुजरिमों का तुमने सुन लिया, अब जरा मेरे फरमाबरदारों का भी जिक्र सुन लो, इन्ना लिल्मुत्तकीन मफाज़ा हदाइक व अनाबा, बेशक डरने वालों के लिए कामयाबी है, मुत्तकियों के लिए कामयाबी है, मुत्तकी माने डरने वाला और डर कर बचने वाला, और मुत्तकी क्या होते हैं, एक दर्जे के नहीं होते, मुत्तकियों में भी कैटेगरीज हैं। एक तो वो आदमी जो शिर्क से बचा, नमाज भी नहीं पढ़ी, रोजा भी नहीं रखा, जकात वकात कोई नहीं देता था, कलमा उसने पढ़ लिया और शिर्क कभी नहीं किया, ये भी मुत्तकी है। मगर ये मुत्तकी कौन सा है, सबसे अदना दर्जे का मुत्तकी, इसका भी जन्नत में हिस्सा है, कामयाब तो ये भी होगा, ये तो पहले जहन्नम में डालेगा, जाएगा जहन्नम में डाला जाएगा, निकाला भी तो जाएगा, और जो निकाल लिया गया कभी तो जन्नत में पहुंचेगा, जन्नत में जब भी पहुंचा तो कामयाब है, नाकाम वो भी गिरा नहीं, जो गिरा फिर सफल गया, अदना दर्जे का मुत्तकी। और दूसरा मुत्तकी कौन है, उससे बड़ा वाला, छोटे मोटे गुनाह हो जाते हैं, बड़े गुनाहों से बचता है, गुनाह है कबीरा। और बड़े गुनाह क्या है, बड़े गुनाह क्या है, जरा उन नमाजियों को देखो जो पांच वक्त पाबंदी से नमाज पढ़ते हैं, जरा उनके पैजामे देखो, उनके टखने देखो, उनकी लुंगी देखो,
मस्जिद के अंदर खाली वो उन्होंने ऊंचा किया और मस्जिद के बाहर फिर छुपा लिया। क्या है हदीस में, जो टखनों से नीचे होगा मर्द का लिबास वो जहन्नम में जलेगा, ये गुनाह कबीरा है। और कौन कौन कर रहा है इसको? नमाजी, रोजेदार, हाजी, तस्बीह पढ़ने वाले, ताजुद पढ़ने वाले, कितने लोग कर रहे हैं। मुत्तकी का दूसरा दर्जा क्या है? जो सगीरा गुनाह करते हैं लेकिन कबीरा गुनाहों से बचते रहे, ये भी जन्नत में कामयाब होंगे। मगर इनकी कामयाबी उनसे उन लोगों के मुकाबले में आला दर्जे की होगी, नहीं होगी। तीसरा दर्जा, जो कबीरा से भी बचे, शुबहान, जिस चीज में हरकत है शुबह को उससे भी बचते रहे, अल्लाह के अलावा को कोई ख्याल ही नहीं, आखिरत के अलावा कोई फिक्र ही नहीं, दीन के अलावा कोई गम ही नहीं, ये सबसे आला दर्जे के मुत्तकी हैं। और ये कौन है? अंबिया के बाद सहाबा। कुरान कहता है वालदहुम कलिमत तक्वा वकानू वहा कबीरा वअहला, हमने तक्वे को तो उनके लिए लाजिम कर दिया, चिपका दिया सहाबा के साथ, और ऐसा चिपका दिया है कि उसको अलग नहीं किया जा सकता है। अब ये जन्नत में जाएंगे उसके साथ ही जाएंगे, ऐसे दीनदार सहाबा है, ऐसे तक्वे वाले सहाबा है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बाद में आने वाला पर बहुत पहाड़ के बराबर क्या खर्च करे, तावा, अरे क्या खर्च करे अल्लाह के रास्ते में, बहुत पहाड़ के बराबर क्या खर्च करे, सोना चांदी भी नहीं, पीतल भी नहीं, बहुत पहाड़ के बराबर, एक क्विंटल दस क्विंटल एक दस टन भी नहीं, पहाड़ के बराबर। और अगर सहाबा में से किसी ने एक मुद, आधा मुद, एक किलो, दो किलो अगर जौ दिए हैं तो उनके सवाब के बराबर नहीं पहुंच सकता है बाद में आने वाला, बहुत पहाड़ के बराबर सोना खैरात करके उस मकाम पे नहीं पहुंच। और बाद में आने वाला कौन? हम लोग, हम लोग नहीं, बड़े पीर साहब उवैस मरनी, जुनैद बगदादी, बाजीद बुस्तामी, बड़े से बड़ा बुजुर्ग और अफगान, अगर सोने आए बहुत पहाड़ के बराबर सोना सैलान करते, जब भी सहाबा के दर्जे को नहीं पहुंच सकता। उनकी कामयाबी कैसी? अल्लाह फरमाता है इन्नल मुत्तकीन मफाज़ा हदाइक व अनाबा। क्या कामयाबी मिलेगी? कबाबात मिलेगी। कबाब तो यहां भी होते हैं, का नाम तो उनका भी बाग यहां भी बाग है, मगर जन्नत की नेमतों के नाम तो वही है जो दुनिया की नेमतों के हैं, मगर उनमें फर्क कितना है? जमीन और आसमान का फर्क। हदाइक हदीफा की जमा है, हदीफा ऐसे बाग को कहते हैं जिसके इर्द-गिर्द चार दीवारी भी हो, जहाँ कभी जाकर के तफरी के लिए लोग रहते भी हैं, खाते भी हैं, दोस्तों की दावत भी करते हैं। हदाइक बागात है, अनाबा, और बागों में क्या है? हर तरह के फल होंगे, और खास तौर से बड़ा पसंदीदा फल है जो पीने के भी काम आता है और खाने के भी काम आता है, उसका नाम है अंगूर। वहां अनाबा और अंगूर होंगे, वकवाड़ीबा और नौखेर अंगूर बीवियां होंगी नई उम्र की, और अंगूर जो उनको भूलें अदा की जाएंगी वो कहती होंगी अंगूर नौखेर नई उम्र की होगी और अंगूर होगी, यानी उनकी जो उम्र होगी वही जन्नती उम्र वही हूर की उम्र है। ये क्यों बताया कुरान ने? इसलिए कि एक उम्र वाले को अपनी उम्र वाले के साथ रहने में जितना लुत्फ और मजा आता है, अपनी से ज्यादा एज वाले के साथ कभी नहीं आता। अतः नौजवान बच्चे बूढ़ों के पास बैठते हैं कभी? देखा आपने? मजबूरी बैठ जाए तो बैठ जाए, मगर वो कहा हम जोली, हम भी आला, हमने वाला। और आपके आज बता रही है कि दुनिया में भी जब रिश्ते किए जाएं तो रिश्तों में उम्र का ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वकासन दिहापा, और छलकते हुए जामे शराब, तफरी जब ही आएगी पूरी, छलकते हुए नवालम भरे हुए जामे शराब होंगे, जब शराब होगी तो फिर तो झगड़ा भी होगा, शराब जमा है वहां झगड़ा, गालम गलोच, मारपीट, कैद,
नहीं है, गाली तो बहुत दूर की बात है, फजूल बात, बेकार बात भी जन्नत में नहीं सुनेंगे। बेकार बात जानते पहले कहां जा रहे आप, तो उनका कहीं नहीं, और जा रहे हैं और कहीं, ये क्या है, ये क्या है, वो पहले ही। अच्छा वहां पूछे कहां जा रहे हैं, उनका अमीनाबाद, कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं। अच्छा अगर आप ना पूछते कहां जा रहे हैं, उसने बता दिया मैं अमीनाबाद, क्या हुआ आपको फायदा, न कुछ मंगाना न कुछ लेना, कहां जा रहे हैं, अमीनाबाद जाए, कोई मसला फजूल हुआ नहीं हुआ। गालम गलौज तो बहुत दूर की बात है, ला यस्मऊना फीहा लगवा, नहीं सुनेंगे वहां फजूल बात, वला किज़्ज़ाबा, और ना झूठ बोलना, ना तोहमत लगाना, ना अजियत पहुंचाना। दुनिया में अगर आदमी बहुत खुदा ने सब कुछ दिया है, अगर आराम से है, जब भी वो आराम से नहीं रह सकता, क्यों, लोग रहने नहीं देते, कुछ ना कुछ बात बताएंगे जरूर। अल्लाह ताला फरमाता है जज़ाउन रब्बिका अता'अन हिसाबा, ये बदला मिलेगा किसकी तरफ से, तुम्हारे रब की तरफ से। जब बदला देने वाला बड़ा हो तो उसका बदला कैसा होगा, वो भी बहुत बड़ा होगा, जज़ा में रब भी, ये बदला होगा आपके रब की तरफ से, अदान हिसाबा, और ये नवाजिश होगी काफी। एक तरफ अल्लाह कह रहा बदला होगा, और एक तरफ कह रहा ये नवाजिश होगी। बदला किसे कहते हैं, जो किसी चीज के बदले में दिए, उसी को तो बदला कहे, बदले का मतलब क्या, वो कहना बदला ले रहा हो, बदला कर रहा हो। एक तरफ अल्लाह कह रहा है ये जो कुछ जन्नत में मिलेगा ये क्या होगा, बदला होगा, बदला का मतलब तुमने जो नेक अमल किए थे उसका बदला, और दूसरी तरफ क्या कहा, अदान हिसाबा, ये नवाजिश होगी अल्लाह की तरफ से। और नवाजिश किसे कहते हैं, जो बगैर बदले की जाए, अरे किसी को हदिया तोहफा दिया बगैर बदले की नवाजिश है, और किसी ने कुछ काम करवा लिया फिर पैसे दिए, ये बदला है। तो जो बदला होता है वो नवाजिश ना होती है, जो नवाजिश है वो बदला काम, काम अगर ये नवाजिश भी और बदला भी। अल्लाह कह रहा है ये तुम्हारे अमल है, जितना तुम्हें दिए नेमतें दी है, बदाहिर ये तुम्हारे अमाल का बदला है, बदाहिर। वरना हकीकत तो ये है हमारे अमाल ऐसे हैं कि जन्नत तो बड़ी चीज है, दुनिया में जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं उन नेमतों का भी बदल नहीं बन सकते, बदलते नहीं बन सकते। और फिर ये जहन्नम से इन आमाल के नतीजे में जहन्नम से बच जाए बड़ी बात है, ऐसे हमारे अमल है। अल्लाह फरमाता है और रह गई जन्नत, जन्नत में जो आदमी जाएगा वो खालिस खालिस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रहमत फल और करम से जाएगा, नवाजिश से जाएगा। जन्नत तो कोई अमल की वजह से नहीं जाएगा। आपने साफ साफ सहाबा से फरमाया कि मैं भी अपने अमल की वजह से नहीं अल्लाह की रहमत की वजह से, तो ये क्या है, ये भी अल्लाह की करीबी और नवाजिश है कि उसने क्या कह दिया बंदों से जन्नत पे जाने के बाद क्या कहेगा, ये बदला है, ये बदला कहकर ये भी उसका एहसान है। वरना कहां जन्नत की नेमतें हमारे कामों को बदला। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया रब्बिस समावाति वल अर्ध, ये बदला कौन दे रहा है, जो आसमान का खालिक है, जमीन का खालिक है, और फरमा वमा बैनहुमा, और आसमान और जमीन के बीच में जो कुछ है उन सब का मालिक है। इतना बड़ा मालिक देगा तो अपने हिसाब से देगा, और रहमान है वो, यानी रहमान का मतलब ये जो कुछ तुम्हें दे रहा है ये खालिक उसकी रहमत है, मेहरबानी है, जबर नहीं है, तुम्हारा कर्जा नहीं है, जो कुछ दे रहा है क्या कर रहा है, रहमान रहमान की मेहरबानी है। ला यमलिकू मिन्हु खिताबा, जिसको जो कुछ दे देगा किसी आदमी को अल्लाह से बात करने की गुंजाइश नहीं होगी। अल्लाह मियां आपने इनको ज्यादा दिया और हमें कम दिया, क्यों, जिसको जो कुछ अल्लाह दे रहा बगैर हक के दे रहा, हक नहीं है, मुस्तहिक नहीं है वो, उसका अपनी महल अपनी तरफ से दे रहा है। जब महल अपनी तरफ से दे किसी को तो उस पर कोई कुछ बोल सकता है, इनको ज्यादा दिया आपको कम दिया, लाइन लिखू हमें रोसे ना था उससे बात नहीं कर सकेंगे अल्लाह तबारक व तआला से। यौम यकूमु रूह, ये किस दिन की बात है, जिस दिन रूह खड़ी होगी, रूह का मतलब रूहुल अमीन यानी हजरत जिब्रील खड़े होंगे या इंसान खड़े होंगे, वल मलाइकतु सफ्फा, और फरिश्ते भी खड़े होंगे,
रहमान, मगर वही बात करेगा जिसको अल्लाह इजाजत देगा। और सबसे पहले किसको इजाजत देगा? मोहम्मद रसूलुल्लाह को इजाजत देगा। अंबिया सुम्मल उलमा सुम्मल शोहदा, पहले अंबिया को फिर आलिमों को फिर शहीदों को अल्लाह इजाजत देगा, सिफारिश करने की। वकाल सवाबा, उसी को इजाजत देगा जो सही बात कहे। सही बात का मतलब मुस्तहिद के बारे में सिफारिश करेगा, उसी को बोलने की इजाजत होगी। वो मुस्तहिद कौन? जो कलमा पढ़ के मरा। बेईमान के लिए सिफारिश की इजाजत भी नहीं होगी और सिफारिश करेगा भी नहीं। अल्लाह फरमाता है निकल यो बुल हक, ये कयामत का दिन बिल्कुल बरहक है, यकीनी है, 100% इसको आना ही है। और तुमने उसका किस्सा सुन लिया, अब आगे तैयारी कर लो। सफर तो है, यकीनी है सफर पे चलना, जब सफर पे जाना ही है तो क्या करो? तैयारी कर कर लो कि सफर पे जाना है। अल्लाह वाला सफर है, ये दिन तो बरहक है। ومن شاء اتخذ الى ربه مآبا, तो तुम में से जो शख्स चाहे वो अपने रब के पास ठिकाना तलाश कर ले। कैसे ठिकाना मिलेगा? तक्वे से, इल्म से, अमल से, नेकियों से। अल्लाह फरमाता है इन्ना अंजरनाकुम अज़ाबन करीमा, और हमने नजदीकी अज़ाब से तुमको डरा दिया है। नजदीक कहाँ है अभी? लोग तो कहते कम्बख्त कयामत अभी आई नहीं जाती, ना वो अहमक है वो जाहिल है। जो चीज आने वाली है उसको दूर मत समझो, क्या है वो? करीब है। मौत आने वाली है दूर मत समझो, किसी वक्त भी आ सकती है। और जो चीज गुजर गई वो दूर चली जा रही है। फिर फरमाया हमने तुम्हें डरा दिया है करीबी अज़ाब से। जिस दिन देखेगा आदमी जो उसने आगे भेजा है, नेक अमल हो या बुरे अमल हो, जो कुछ उसने भेजा है ये सारे अमल वहां पर मौजूद होंगे। और जो कुछ दुनिया में उन्होंने किया है उन अमाल को वहां वो मौजूद देखेंगे, अच्छे अमल हसीन शक्ल में और बुरे अमल निहायत डरावनी बदबूदार शक्ल में। फजर और असर की नमाज से पहले या बाद में फर्ज नमाजों की तलाई होनी पढ़ी जा सकती? पढ़ी जा सकती है। पैरों के तलवों में जलन होती कोई दुआ बता दीजिए। अलग शहीद साथ में लोग पढ़िए। ये जो बाकी पर्चे हैं इनके जवाब इंशाल्लाह फिर दिए जाएंगे, वक्त हो चुका है। इसमें जो दुआओं के लिए लिखा है उसके लिए दुआ किए देते हैं। اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا كما تحب وترضى على ما تحب وترضى اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ ہم سب کی حالیں کو تیری رحمت سے قبول فرما، ایمان کامل عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما،
آخرت کی فکر نصیب فرما، اپنا خوف اور خشیت عطا فرما، اے اللہ دنیا اور آخرت کی رسوائی سے اور رسوائی والے کاموں سے اللہ ایک ایک امتی کی حفاظت فرما، رحمت والے، رضا والے، مغفرت والے، جنت والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے دین کی خدمت کے لیے ہم سب کو قبول فرما، اے اللہ جہاں کہیں تیرے بندے پریشان ہیں غیب سے ان کی مدد فرما، جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، جو حاجت مند ہیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما، جنہوں نے دعاؤں کے لیے زبانی کہا ہے یا پرچے لکھے ہیں، یا اللہ جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے اور کام پر حق ہے یا وہ امید رکھتے ہیں، ان سب کے نیک مقاصد میں کامیابی نصیب فرما، اے اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما، جو حج کرنے کے ارادے سے گئے ہیں یا جا رہے ہیں یا جانے والے ہیں، اے اللہ ان سب کو عافیت کے ساتھ، خیریت کے ساتھ حرمین شریفین تک پہنچا دے، صحیح صحیح ارکان ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کے حج کو عبادتوں کو قبول فرما، ان کی مقبول دعاؤں میں ہم سب کا حصہ قائم فرما، ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت کا شرف عطا فرما اور بار بار عطا فرما، جو دنیا سے جا چکے ان سب کو معاف فرما، ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ، ایمان پر موت دے، ایمان والوں کے ساتھ حشر فرما، آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ علیہ وسلم.